तो गाइस मैं जा रहा हूँ अभी जंगल से थोड़ा सा बाहर, क्योंकि यहाँ पे कोई डरावनी चीज़ वगैरह। तो आप देख सकते हो बैकग्राउंड कितना नेक्स्ट लेवल है भाई साहब, एकदम नेक्स्ट लेवल बैकग्राउंड। तो भाई चलो चलते हैं सीधा आगे। तो हेलो गाइस, तो आ गया हूँ मैं अकेला यहाँ पे कैंपिंग वगैरह करने के लिए। तो भाई यहाँ पे ये लोकेशन बहुत बेस्ट है। यहाँ पे यहीं पे अपना टेंट वगैरह सारा लगा देता हूँ। और लाइक सब्सक्राइब करना ना भूले, क्योंकि यार बहुत मेहनत करता हूँ मैं। तो चलो मैं यहीं पे थोड़ी सफाई थोड़ी कर देता हूँ यहाँ पे, फिर लगाता हूँ टेंट यहाँ पे। तब तक के लिए आ जाओ। तो भाई यहाँ पे तुम देख सकते हो पानी कितना ज़्यादा हुआ यहाँ पे गुजरा होगा। ये देख सकते हो पानी कितना ज़्यादा होगा यहाँ पे, स्पीड में पानी यहाँ से आया भाई। आप कमेंट करना गाइस, मैं यहाँ पे अगला कमेंट करना, यहाँ पे मैं कैंपिंग वगैरह करूँगा। चलो मैं जल्दी जल्दी लेता हूँ अपनी टेंट। फाइनली गाइस अपना टेंट यहाँ पे लग चुका है, तुम देख सकते हो एकदम नेक्स्ट लेवल। और चलते हैं भाई, थोड़ी सी आपको बताता हूँ यहाँ पे घास वगैरह कितनी ज़्यादा बड़ी हो चुकी है। अभी तुमने भी नोटिस किया होगा भाई, थोड़े दिन पहले बारिश वगैरह आई थी। तुम देख सकते हो भाई घास कितनी अच्छी है, कितनी नेक्स्ट लेवल है भाई घास। ये मुझे लगता है भाई पहले कौन से देश में ये वगैरह खाते हैं भाई, ये वगैरह ये कौन से देश में भाई खाते हैं इसको। देख सकते हो भाई ये क्या है। यहाँ तो भाई कुछ और ही कहा जाता है इसको, पर तुम्हारे यहाँ क्या कहा जाता है इसको भाई कमेंट में ज़रूर बताना इस चीज़ को। यहाँ तो भाई नहीं खाते हम। तो भाई एक और चीज़ है यहाँ पे, आपको वो चीज़ वगैरह भी बताता हूँ। और ये देख सकते हो भाई यहाँ पे किसी का रहने की जगह वगैरह थी पहले, अब जो नहीं है। देख सकते हो भाई ब्लर कितना अच्छा है भाई, तुम देख सकते हो बस कम है। तो बहुत जल्द हम आईफोन वगैरह लेने वाले हैं। तो कमेंट करना भाई कौन सा आईफोन लेना चाहिए, आईफोन 13, आईफोन 14 या आईफोन 12, कौन सा आईफोन सही रहेगा। वो चीज़ें वगैरह बहुत मैटर करती है भाई, अच्छा आईफोन हो तो आ जाता है। ये देख सकते हो भाई साहब पानी कितना ज़्यादा चला होगा यहाँ पे। हाँ नहीं भाई ये वीडियो आपने देखा नहीं होगा, क्योंकि मैंने ये वीडियो डिलीट मार दिया था, क्योंकि भाई चला नहीं था उस टाइम पे। ये वीडियो ये बहुत अच्छा वीडियो था, फिर भी मैंने डिलीट मार दिया। ये क्या है भाई पहाड़ वगैरह भाई। चलो अब यहाँ पे नाश्ता वगैरह टिकट तुम देख सकते हो भाई साहब कितना बड़ा पेड़ है ये चीज़ें वगैरह बहुत मैटर करती है भाई। जंगलों में पेड़ बहुत ज़्यादा होना चाहिए, उसको निकलना नहीं चाहिए। तो भाई ये तुम देख सकते हो भाई मौसम, असली मौसम तो यहाँ पे है। चलो भाई चलते हैं अपने। अब देख सकते हो बैकग्राउंड कितना नेक्स्ट लेवल है भाई साहब, एकदम नेक्स्ट लेवल बैकग्राउंड। तो भाई चलो चलते हैं सीधा उनके पास जल्दी से। और बैकग्राउंड चेक करो भाई कितना अच्छा बैकग्राउंड है।
तो गाइस सब करते हैं मैगी वगैरह जल्दी से, और इतना पानी तो हो जाएगा कंप्लीट। अब ये भाई ये जंगल बहुत खतरनाक जंगल है यहाँ पे, और यहाँ पे कभी भी जंगली जानवर वगैरह आ सकते हैं, और जंगल थोड़ा सा डरावना वगैरह है। चलिए जब मैंगी पका देंगे यहाँ पे। जैसे भी आग जल रही है वैसे भी कोई जंगली जानवर आ नहीं सकता है, क्योंकि आग से भाई बहुत डरते हैं। तो गाइस ये मैंगी डाल दी मैंने इसके अंदर, और ये रहा पर अब थोड़ी देर में मैंगी होने वाली है कंप्लीटली। अब क्या करते हैं भाई, शाम वगैरह पूरी शाम वगैरह हो चुकी है, और आप क्या करना लाइक सब्सक्राइब कर देना। और वीडियो भाई बहुत दिनों के बाद मैंने अपलोड किया है, एक वर्ष किया था, अब ये दूसरा वीडियो है। 2 वीडियो मैंने डाला है, बाकी शॉर्ट वगैरह तो आप गिनते हो तो भाई 4-5 ऐसे गिन सकते हो। तो भाई क्या करते हैं जल्दी से भाई 1K सब्सक्राइब हो जाए, और मैं यहाँ पे एक क्या उसके ऊपर में बनाने वाला हूँ एक VIP वाला रूम, वो भी VIP वाली फीलिंग देने वाला है, VIP वाली वैसा मैं बनाने वाला हूँ। तो आप क्या करना लाइक सब्सक्राइब कर देना और वीडियो एंड तक देखना, तब तक के लिए कोई देख। तो गाइस अपनी मैंगी वगैरह हो चुकी है कम्प्लीटली। अब क्या करता हूँ भाई इसको ले लेना यहाँ पे, लकड़ी वगैरह चाहिए मेरे को मैंगी में खाने के लिए। तो गाइस मैंगी अपनी हो चुकी है कंप्लीट, और मैं मैंगी खा लेता हूँ, तब तक के लिए बाद में मिलता हूँ। तो देख सकते हो यहाँ पे आग वगैरह ज़्यादा जल गई थी, और मेरा आग थोड़ा सा जल गया है यहाँ पे भाई। मुझे फायर बहुत सेफ्टी करके ना चाहिए, थोड़ा सा आग जल गया था यहाँ पे, और भाई तुम देख सकते हो आग वगैरह बहुत ज़्यादा जल गई थी, हाथ मेरा जल गया भाई। तो गाइस मैं जा रहा हूँ अभी जंगल से थोड़ा सा बाहर, क्योंकि यहाँ पे कोई डरावनी चीज़ वगैरह आई थी, और टाइगर की वॉइस मैंने सुनी थी यहाँ पे। तो चलो जल्दी बाहर निकलते यहाँ से, चलो भाई निकलते बाहर यहाँ से। टाइगर वगैरह दिखा था मैंने भाई, जल्दी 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 जल्दी।